દાહોદ જિલ્લાના ઝાલોદના રણિયારમાં લોકો પોતાની પોતાની માનતા માનતા પૂરી પૂરી કરવા દિવસે ધગધગતા આગમાં ચાલીને કરે છે હોળીના પાંચ દિવસ પહેલા દાહોદ જિલ્લામાં અલગ અલગ જગ્યાએ મેળો યોજાય છે જેમાં સૌથી મોટો મેળો એટલે કે ચૂલનો મેળો આ મેળો ધૂળેટે દિવસે ઉજવાય છે જેમાં લોકો મોટી સંખ્યામાં જોડાય છે ગરમ ચૂલમાં અંગારા કરવા માટે ગામમાં ઘરે ઘરેથી લાકડા અને ઘી ઉઘરાવવામાં આવે છે दाहोद जिला का झालोद तहसील में रनिया सरकारी गांव आया हुआ है इस गांव में श्री रामछोड़ाई जी का एक अति महत्व प्राचीन मंदिर है इस मंदिर के पतंगन में भूले के दिन एक बड़ा चूल का मेला लगता है इस चूल का एक आगवा महत्व है जिसमें पतांगन में सवा चौड़ाई वाली सवा ऊँडाई वाली और सवा पांच हाथ लंबाई वाली एक चूल खोदते हैं उस चूल्ह में ठंडी और गर्म चूल दोनों चूल चलते हैं लोग जिसमें ठंडी चूल्ह की मानता वाले ठंडी चूल्ह चलते हैं और गर्म चूल की मानता वाले गर्म चूल चलते हैं गर्म चूल, चूल, है। चूल का महत्व ये है कि उसमें छः से सात मन तक लकड़ियाँ जलाई जाती है उसका अंगारा होता है ये अंगारा होने के बाद उसमें घी डालते हैं ये घी डालने के बाद ज्वाला उत्पन्न होती है ज्वाला में भक्तजन जो राजस्थान की बॉर्डर से आए हैं मध्य प्रदेश की बॉर्डर से आए गुजरात की बॉर्डर से आते हैं वो लोग फिर जी का नाम लेके कुल्ला पेड़ हाथ में लोटा और सिपल लेके मानता लेके उसमें खुला पेट चलते हैं और इस तरह यह कलयुग में भी अपनी श्री रणछोराय जी की आस्था श्रद्धा और विश्वास ये समन्वय लेके अपनी मानता पूरी करते हैं